परछाम इलेक्ट्रॉनिक पे हार्दिक स्वागत है। आज एक नई वीडियो के साथ मैं फिर आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। हमारे पास एक ब्लूटूथ यूएसबी कार्ड और ऑक्स का एक बूफर हमारे पास आया है। इसमें प्रॉब्लम ये है कि इसका 4 चैनल होने के कारण इसका जो है कि एक चैनल में साउंड आ रहा है। जैसे हम उसको The Bluetooth device is ready to pair. ये कनेक्ट करने के ऊपर ये इसका FL और SL सिस्टम काम कर रहा है और इस साइड में साउंड नहीं है। इस साइड में साउंड नहीं है। एक चैनल काम कर रहा है, एक चैनल पे इसकी साउंड नहीं है। अभी चलो इसको हम रिपेयर करते हैं, इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो बने रहिए हमारी वीडियो के साथ। इसको बंद कर लिया हमने, इसके स्क्रू पहले से हमने रिमूव कर दिए हुए। इसको हमने खोल लिया है। इसके बीच में ये सर्किट है, ये पूरा सर्किट बना रखा है। इसके बीच में ये ट्रांसफार्मर लगा हुआ है। ट्रांसफार्मर से इसको डीसी बना रखी है ब्रिज वेव रेक्टिफायर बनाने के बाद, और ये सर्किट में बना रखा है। इसमें 4 आईसी लगे हुए हैं, एक बूफर का है और 2 बाकी 3 जो आईसी हैं इसके अलग अलग चैनल के हैं। अभी हम इसमें पता करते हैं कि इसका कौन सा चैनल काम नहीं कर रहा। The Bluetooth device is ready to pair. इसको कनेक्ट कर दिया हमने। No one to turn to, no one understands. She's इसका जो है आपका जे वाला चैनल जो है वाइट का जो कनेक्शन आ रखा है, ये जहाँ से आ रखा है। तो इसका ये जो आईसी है ये वर्क नहीं कर रहा है। तो चलो हम इस आईसी को चेक करते हैं कि इसके ऊपर वोल्टेज आ रहा है कि या नहीं। उसके लिए हमने मल्टीमीटर को डीसी वोल्टेज पे रख लिया है। तो जहाँ पे हम चेक करते हैं, एक नेगेटिव इसका जो है कैपेसिटर के नेगेटिव के ऊपर रखा है, दूसरा जहाँ पे हमने रखा है। तो जहाँ पे हमें जहाँ पे वोल्टेज मिल रहा है, मगर ये आईसी आउटपुट नहीं निकाल रहा। तो इसका आईसी जे जो है डैमेज हो चुका है, तो इसको हमें चेंज करना पड़ेगा। सबसे पहले तो इसकी पावर बंद करते हैं। तो इस आईसी को रिमूव करते हैं। अभी ये आईसी हमने रिमूव कर लिया। तो जैसे ये देखो कि ये आईसी फट चुका है, जिस वजह से इसका एक चैनल काम नहीं कर रहा था। ये आईसी का नंबर है अपना 2050। अभी हम आईसी को चेंज करेंगे, तो उसके लिए हमें एक नया आईसी लेना होगा जो उसके बीच में हम लगाएंगे। हमने ये अभी नया आईसी ले लिया है। अभी हम इसके बीच में इंसर्ट करेंगे। हम इसका स्क्रू टाइट करेंगे इसके साथ।
उसके बाद ये आईसी की पिनों को हम सोल्डिंग करेंगे। सोल्डिंग करने के बाद हम इसको थोड़ा सा स्पिरिट के साथ साफ कर लेंगे ताकि कोई शोल्डर वगैरह आपस में टच ना हो रखा हो। एक बार हम कनेक्शन चेक कर लेते हैं, कोई शॉर्ट तो नहीं है, नहीं है। तो चलो अब हम चेक करते हैं कि हमारा ये वाला जो स्पीकर बंद था वो चला है कि या नहीं चला अभी तक। वैसे तो चलना चाहिए क्योंकि आईसी ही ब्लास्ट हो चुका था जिस वजह से स्पीकर की आउटपुट बंद हो चुकी थी। चलो हमने ये आईसी फिट कर लिया है। अभी हम इसको फ़ोन के साथ कनेक्ट करते हैं। ये कनेक्ट हो गया। अभी ये देखिए इस साइड पे साउंड नहीं आ रहा था तो जस्ट स्पीकर चलने लग गया। इस वाला स्पीकर भी चल रहा है, ये वाला स्पीकर भी चल रहा है। ये चारों स्पीकर अभी वर्क कर रहे हैं। इसका जो आईसी डैमेज हुआ था तो हमने ये आईसी चेंज कर दिया है। तो फाइनल आप इसको ऐसे रिपेयर कर सकते हो। तो ये जो आईसी है, आईसी का जो मेन काम होता है ये स्पीकर को आउटपुट देना होता है। अगर आईसी के ऊपर वोल्टेज नहीं आएगा, जहाँ आईसी डैमेज हो जाएगा तो आपका स्पीकर जो चैनल है वो बंद हो जाएंगे। तो उसको आप ऐसे तरीके से रिपेयर कर सकते हो। अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और ताकि मैं जब भी कोई आप नई वीडियो लेके आऊँ तो सबसे पहले आपके पास पहुँच जाए। धन्यवाद।